तो मैं सबसे पहले बता दूं, ये वीडियो आपका बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। स्वागत है आपका नवजोत के ब्लॉग्स में। तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपनी वीडियोस में साउंड इफ़ेक्ट्स का यूज़ करके आप अपनी वीडियोस को और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो। 20+ साउंड इफ़ेक्ट बताने वाला हूँ। लाइक आपको इस प्रकार से साउंड इफ़ेक्ट्स मिलने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, तो ये सारे साउंड इफ़ेक्ट बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है। ये जितने भी साउंड इफ़ेक्ट है ये बड़े बड़े क्रिएटर यूज़ करते हैं, मैं भी यूज़ करता हूँ। इन सारे साउंड को मैंने एक जगह मर्ज कर दिया कि आपको ढूंढने में परेशानी ना हो। इसका डाउनलोड करने का प्रोसेस भी मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दो। तो इस साउंड को डाउनलोड कैसे करना है, आपको एक नोटबुक ले लेना है। जितने भी साउंड इफ़ेक्ट्स आएंगे उनको मैंने मर्ज कर दिया। जो साउंड इफ़ेक्ट आपको अच्छा लगता है उसको आप नोट कर ले बुक में, तो आपको उसको डाउनलोड करके आप अपनी वीडियो के बीच में लगा सकते हो। जहाँ से आपको जहाँ किसी भी प्रकार का लोगो लगाना है, जैसे कि इंस्टाग्राम का लगाना है, आपको किसी भी थंबनेल का लगाना है, जैसे वो ट्रिम होएगी उसी वहाँ पर ही आपको साउंड इफ़ेक्ट का यूज़ करना है। तो आपको एक बार यूज़ करके देखना। एंड चैनल पे नहीं हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं साउंड इफ़ेक्ट्स की वीडियोस पर। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी साउंड इफ़ेक्ट्स की वीडियो। चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।